मुझे बहुत भूख लगी है। आज जो भी मिलेगा नमक के साथ निगल जाऊंगा। मैं हूँ लाल चींटी, गाना गाता हूँ मीठी। मिल गया है एक लाल चींटी, इसको मैं नमक के साथ निगल जाऊंगा। ये क्या, मैं गाना गाते गाते इस पंछी के पास आ गया, ये तो मुझे खा लेगा। आइडिया। अरे पंछी, पहले तो तुम नमक ले आओ। अभी नमक तो मेरे पास नहीं है, तुम्हें नमक के बिना ही खा जाऊंगा। अरे रुको रुको, नमक कहाँ मिलेगा मुझे पता है। लेकिन उससे पहले तुम अपने पापा को प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे लिख दो आई लव पापा। अगर तुम नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम आपके पापा को प्यार नहीं करते हो।